भारत के ड्रग कंट्रोलर ने 4 साल से कम उम्र के बच्चों को सर्दी जुकाम की कुछ खास दवाओं का कॉम्बिनेशन देने पर रोक लगा दी है। ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने अपने आदेश में कहा है कि फिक्स्ड ड्रग कॉम्बिनेशन यानी कि एफडीसी के निर्माताओं को दवा के लेवल पर चेतावनी लिखनी होगी। हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए, लेकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली, जैसे कि सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, परेशानियां, बदइंतजामियां। हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों की जिंदगी आसान हो सके, न कि इसलिए कि वो जगह जगह पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं, परेशानियों का सामना करना पड़े। शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, बल्कि सरकारी दफ्तर खुद चल के लोगों के घर पर आए। अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं, बस डायल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं। पंजाब की भगवंत मान सरकार आपके द्वार। ठंड बढ़ रही है और इसी के साथ सर्दी जुकाम के मामले भी बढ़ रहे हैं। इस बीच सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि CDSCO ने सर्दी जुकाम में दी जाने वाली दवाई को लेकर एक चेतावनी जारी की है। CDSCO ने विशेषज्ञों की कमेटी की सिफारिश के आधार पर 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए कुछ खास ड्रग्स के मिश्रण वाली सर्दी जुकाम रोधी कई दवाओं के इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया DCGI राजीव रघुवंशी ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के दवा रेगुलेटर्स को पत्र जारी किया है। इसमें क्लोरफेनिरामाइन मैलेट IP 2 mg+ और इसके साथ ही फेनिलफ्राइन HCl IP 5 mg ड्रॉप ml के फिक्स ड्रग कॉम्बिनेशन के निर्माताओं को दवा के लेबल और पर्ची पर ये चेतावनी देने के लिए कहा है कि FDC का इस्तेमाल 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं किया जाना चाहिए। DCGI ने साफ किया है कि प्रोफेसर कोकेत कमेटी की सिफारिश के आधार पर FDC ने मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग के लिए 2015 में NOC जारी किया था, लेकिन इसके बाद बच्चों के लिए सर्दी जुकाम रोधी दवाओं के फॉर्मुलेशन पर चिंता व्यक्त की गई। मामले पर 6 जून को विशेषज्ञ समिति की बैठक हुई। समिति ने सिफारिश की कि FDC का इस्तेमाल 4 साल से कम उम्र के बच्चों में नहीं किया जाना चाहिए और कंपनियों को लेबल और पैकिंग पर इस संबंध में चेतावनी का जिक्र करना चाहिए। तो ऐसे में अगर आपके घर में भी 4 साल से कम उम्र के बच्चे हैं तो दवा देने से पहले जरूर उसका लेवल एक बार चेक कर लें। नीतू गौरकेला, नवोदय टाइम्स, पंजाब केसरी।